परवर्ती खबर कंटाबांजी अबकारी विभाग पक्षर सिंधेकेला गांव में चढ़ाऊ 180 बोतल कप सिरप जबत होता बेले जन को गिरफ्त कर सिंधेकेला शिव मंदिर पड़े कप सिरप व्यवसाय करथुवा प्रमोद त्रिपाठी को गिरफ्त कर अबकारी विभाग। प्रमोद दुकान में चढ़ाऊ करथिला अबकारी विभाग। चढ़ाऊ बेले बेआईन भाव गच्छित रखिथिबा 100 ml 180 कप सिरप बोतल जबत होईछि।